मैं जब भी घर से आती हूँ ना तो मम्मी खूब सारा दलिया दे देते हैं कि दलिया ले जा, घर का है, ऑर्गेनिक है और आराम से खाती रही हो जब खाना है। तो वो 2.5-3 किलो के आसपास दलिया हो गया था। तो मैं आपको बताती हूँ कि मैं स्टोर कैसे करके रखती हूँ। तो क्या किया, उसको हल्का हल्का भून लिया, ऐसे सुखाई, फिर उसको पहले ठंडा कर लिया, मतलब परात में डाल के मैंने उसको ठंडा कर लिया। उसके बाद मैंने एक जार लिया, आप कोई भी स्टील का बर्तन कोई भी ले सकते हो, और फिर उसको साफ़ कर लिया, धूप लगवा ली, उसके बाद उसको भर के रख दिया। महीनों तक ख़राब नहीं होता सच में, मैं तो हमेशा ऐसे ही करती हूँ। तो ट्राई ज़रूर करना, बहुत काम आएगी ये ट्रिक।